हवाई जहाज में कौन सा तेल डलाते हैं, चलिए जानते हैं इसके पीछे का राज। उससे पहले बहुत मेहनत करता हूँ मेरे यार, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। दोस्तों कई लोगों को ऐसा लगता है कि हवाई जहाज में आम गाड़ियों की तरह पेट्रोल या डीजल डलाता होगा, लेकिन ऐसा नहीं है। प्लेन में एक अलग तरीके का ईंधन डलाता है जिसे जेट फ्यूल कहते हैं। यह पेट्रोल और डीजल के मुकाबले कई ज्यादा शुद्ध होते हैं। जेट फ्यूल रंगीन होता है, पेट्रोल और डीजल से कई ज्यादा महंगा होता है और शुद्ध केरोसिन से बनता है। दो प्रकार का होता है, जेट ए और जेट AI। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जब हवाई जहाज ज़्यादा ऊंचाई में जाता है तो उसका ईंधन जम सकता है, लेकिन जेट फ्यूल -40 डिग्री सेल्सियस से -43 डिग्री सेल्सियस में जमता है।